इवनिंग, नमस्कार। आप देख रहे थे न्यूज़ डे। मैं आपके साथ हूँ मिसबा हज्जू। वैसे इस दौरान जब सीएम जेल में है एक स्टेट का, बहुत सारे पॉलिटिशियंस पे क्वेश्चनिंग्स चल रही है कि आपने ये नोटिस किया है कि बीजेपी की वॉशिंग मशीन काफ़ी ज़्यादा तेज़ है। मैं ऐसा क्यों कह रही हूँ? क्योंकि पॉलिटिशियंस जो ऑपोजिशन में रहकर करप्ट थे, वो जैसे ही बीजेपी में आते हैं उनकी इमेज साफ हो जाती है। इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज के द्वारा, रिपोर्ट के द्वारा 25 करप्ट पॉलिटिशियंस ने ऑपोजिशन छोड़ी और बीजेपी में आए। जैसे ही ये लोग बीजेपी में आए, इन पर जितने सारे केसेस थे वो सारे खत्म हो गए। 5 सिंपल एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको ये समझाती हूँ। शुरू करते हैं महाराष्ट्र से। जुलाई 2023 में शरद पवार और हेमंत पटेल पर केस था। शरद पवार पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस था। इसमें ईडी की क्वेश्चनिंग भी हुई, इसमें एफआईआर भी लॉन्च हुई। जैसे ही शरद पवार और हेमंत पटेल ने एनसीपी छोड़ी और बीजेपी में आए, इन दोनों के केसेस खत्म हो गए। वहीं हेमंत पटेल पे जो केस था वो था एयर इंडिया और इंडियन एयरलाइंस के मर्जर का। इस पर भी जैसे ही बीजेपी में हेमंत पटेल आए, उनका केस हो गया खत्म। आगे बढ़ते हैं आसाम की तरफ। आसाम के चीफ मिनिस्टर हेमंत बिस्क पर जितनी ईडी की क्वेश्चनिंग हुई, उनकी मनी लॉन्ड्रिंग में जितना केस में इशू था, वो सारा 2014 का था। 2015 में जैसे ही उन्होंने बीजेपी ज्वाइन की, उनके केसेस जो थे वो खत्म हो गए, उनको क्लीन चिट मिल गई और उन्होंने वहां से इलेक्शन भी लड़ा। वो सीएम है वहां के। तीसरी केस पर हम आते हैं जो है वेस्ट बंगाल से। वेस्ट बंगाल के टीएमसी के एक पॉलिटिशियन थे जिन पर केस था, जिन पर एफआईआर था। उन्होंने अपना टीएमसी छोड़ी और बीजेपी में आए। उन पे जितने केस थे वो 2017 के थे। 2020 में आने के बाद उनके सारे केसेस खत्म हो गए। 2013 में एक इंडस्ट्रियलिस्ट ने कांग्रेस छोड़ी, उन पे सीबीआई की एफआईआर लॉन्च थी ग्लोबल एलोकेशन के रिगार्डिंग। उनको टिकट दी गई बीजेपी से इलेक्शन लड़ने की, जैसी उन्होंने बीजेपी एंटर किया। तो वैसे कहना तो जरूरी है भाई कि बीजेपी की वॉशिंग मशीन काफी ज्यादा तेज है। जितने जल्दी कपड़े नहीं धुलते, उतने जल्दी तो लोगों के कैरेक्टरिस्टिक्स और लोगों की करप्शन बीजेपी खत्म कर देती है। तो इस बार 400 पार, या इस बार हम हमारी डेमोक्रेसी के लिए लड़ेंगे, ये तो आपके वोट्स ही बताएंगे। वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और आगे किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं ये भी बताइएगा। जय हिंद।